मुशरे में जो बुराइयाँ नौजवान नस्ल को तबाह कर रही हैं ख़ानदानों को तबाह कर रही हैं कुंभे को तबाह कर रही हैं या नौजवान नस्ल की नाकामी अपने मकसद से हट जाना वो क्यों अपने टारगेट को अपने एम को अपने गोल को आप लोग क्यों अचीव नहीं कर रहे आपकी कामयाबी का तनासब कम है नाकामी का तनासब ज़्यादा है इसी तरीके से क्राइम रेशो ज़्यादा है पीस रेशो कम है अदबो अदाब, हया शर्मो हया रिस्पेक्ट वैल्यूज़ मॉरल वैल्यूज़ सोशल वैल्यूज़ ये और सबसे बड़ी चीज़ घरों के अंदर तबाह तबाही क्यों आ रही है डाइवोस रेशो क्यों बढ़ रही है माशरे में कभी हमने इन चीजों पे गौर किए जहां बहुत से इसबाब में आप लोगों से डिस्कस कर चुका हूं उनमें सबसे बड़ा जो सब है वो सबसे बड़ी जो कॉज है वो क्या है वो है हमारा मोबाइल हमारा मोबाइल आया हमारी जिंदगियों से सुकून चला गया हमारी जिंदगियों से अदब अदाब चला गया हमारी जिंदगियों से हया चला गया हमारी जिंदगी से रिस्पेक्ट चली गई मॉरल वैल्यूज चली गई सोशल वैल्यूज चली गई हम शॉर्ट कट पर आ गए हमसे मुताया चला गया हमसे यारी दोस्तियां चली गई हमसे खलूस चला गया हमसे अदबो अदाब चला गया हम लोग एडिक्ट हो गए हम लोग नशियों की तरह आदि हो गए टू बी फ्रेंड, आप लोग सुबह उठते हैं सुबह उठने के बाद आप लोग सबसे पहला पहले पांच दस पंद्रह मिनट में आप लोग क्या करते हैं सबसे पहला काम जो पांच मिनट दस पंद्रह मिनट में होगा वो ये होगा कि उठते साथ सबसे पहले आप अपना मोबाइल उठाकर टटोलेंगे उसके बाद उठेंगे रिलैक्स होंगे वॉशरूम जाएंगे वजू करेंगे इबादत की तरफ आएंगे नमाज वगैरह पढ़ेंगे या जिस मजहब के आप पैरों हैं आप उसको फॉलो करेंगे तो क्या हम वो नशियों की तरह एडिक्ट हो गए नमाज पढ़ रहे हैं आप लोग मैं मुसलमानों की बात कर रहा हूं पाकिस्तान में जुमे की नमाज के बाद आप देख लें या फर्ज नमाजों के बाद आप देखें सबसे पहला काम क्या होता है नमाज पढ़ने के बाद इमाम साहब ने कहा रहमतुल्लाह वरह अमैक्म रहमतुल्लाह सबसे पहले आपने मोबाइल निकाला और देखा गोया ऐसे लगता है कि जैसे आपको मैसेज आ गया कि भाई आपकी इबादत आपकी नमाज आपके नफल आ, कबूल हुए या नहीं हुए माँ बाप मां कह रही होती है बाप कह रहा होता है यार ये काम कर लो अच्छा जी चलता हूं अच्छा जी चलता हूं बस ये एक एक आ, ये काम कर लू मोबाइल पे ये देख लू ये मैं ये नहीं कह रहा कि मोबाइल के पॉजिटिव यूज नहीं है मोबाइल के पॉजिटिव यूज भी है लेकिन नाइन्टी फाइव परसेंट जो हमारे माशरे में नौजवान हैं वो उसका नेगेटिव यूज कर रहे हैं बेहयाई बढ़ गई है नौजवान एडिक्ट हो चुके हैं घरों में तबाही मच चुकी है जो शादीशुदा हैं लड़कियां हमारी बहनें वो क्या एडिक्ट हो चुकी हैं और वो जो सोशल मीडिया पे जो उनको दिखाया जा रहा है वो वही करिए शोहर को टाइम देना शोहर का खाना गर्म उसके सामने रखना शोहर की रिस्पेक्ट शोहर को तुर्की बतुर्की जवाब देना ये सारा कुछ वो कहां से सीख रही है इसी मनहूस मोबाइल और माशरे से सीख रही है मीडिया से प्राइम मीडिया से सोशल मीडिया से देख रही है और सीख रही है और वो समझ रही है कि यही जिंदगी है और नतीजे क्या निकल रहे हैं कि डिवोस रेशो बढ़ रही है इसी तरीके से नौजवान शादीशुदा मर्द हजार तमाम गिलाजत और गंद मोबाइल पर देखने के बाद वो जो बाह उसके घर वाली बीवी है पाग दामन उसकी बीवी है वो उससे भी वही तो कर रहे हैं कि मेरी बा, जो बाह या बीवी है ना वो भी मुझे इसी तरह ट्रीट करे जिस तरीके से वो सोशल मीडिया पे देख रहे है। अब घर की जो औरत होती है वो तो बायाह होती है चादर और चार दीवारी का तकदस उसके जहन में होता है उसके माँ बाप की तरबियत होती है वो उस बेहयाई की तरह उसको ट्रीट तो नहीं कर सकती तो नतीजा क्या निकलेगा वो नौजवान या वो मर्द लेफ्ट राइट मुंह मारेगा बीवी को टाइम नहीं देगा बच्चों को टाइम नहीं देगा कमाई की तरफ टाइम नहीं देगा अगर कमाई के लिए गया हुआ है वो जॉब पर बैठे हैं आप लोग मोबाइल को लेकर बैठे हैं आप अपनी जॉब को ही हलाल नहीं कर रहे ना जो जॉब का टाइम है आप उस पर भी पूरा टाइम नहीं दे रहे तो क्या हुआ जब आप अपनी जॉब पे पूरा टाइम नहीं दे रहे तो आपकी कमाई हलाल वाली तो ना हो गई क्योंकि काम मांगते हैं ना आपकी प्रेजेंस के साथ साथ आपका टाइम जो है जिस चीज के लिए आपको पे किया जा रहा है वो नहीं है इसी तरीके से नौजवान नस्ल शॉर्टकट की तरफ है आप देख लें क्राइम रेशो क्यों बढ़ रही है जी के, जितने भी क्राइम है मूवीज को देखकर टिकटॉक्स को देखकर जितनी भी सोशल मीडिया एप्स हैं ट्विटर हो गया फेसबुक हो गया यूट्यूब हो गया जितनी भी हैं जिनके मुझे नाम नहीं आते नौजवान नस्ल शॉर्टकट तरीके से अनिंग चाहती है मुतालिया खत्म हो चुका है। आप जो आईएसएसबी वाले बैठे हैं आप लोग शॉर्टकट देखना चाहते हैं कि मैं जीटीओ को कैसे ट्रैप करूं मैं डिप्टी प्रेसिडेंट को कैसे ट्रैप करूंगा या मैं उसको स्कैटिस्ट को कैसे टैकल करूंगा या जो आप लोग पीसीएस की तैयारी करें या पीपीएससी की तैयारी करें आप उनको देखें आप चाहते हैं कि पक्का पकाया मवाद लोगों की मेहनत लोगों के नोट्स वो मुझे मिल जाए और मैं उसको तैयार करके अपियर हो जाऊँ खुद जो मुताले हैं जो खुद एसेस करने हैं खुद बारीक भी नहीं है मताल भी नहीं है किताब भी नहीं है वो ख़त्म हो चुकी है फिर इसी तरीके से सोशल जो वैल्यूज़ हैंशरे के अदबो अदब हैं शर्मा सॉरी टू से इंतहाई माजत के साथ पहले ज़माने में माजी में चले जाएं तो आप लोग देखें कि चंद लोग होते थे जो कोठों पर जाके नाच गाना देखते थे आज हर पार्क में हर सड़क पर इंतहाई माजर के साथ मैं कह रहा हूं नौजवान लड़की खड़ी हुई नाच रही है एक्टिंग कर रही है क्या जी मैं टिक टॉक करूं और बड़े फखर से बता रही है मैं टिक टॉक करू शोरफा की बच्चियां आज टिकटॉकर बन चुकी हैं जो जी, जिन्हें वाइट कॉलर कहा जाता है जो नाच गाना लोग घरों से बाहर करते थे वो नाच गाना घरों में आ चुके हैं एक वक्त था मैं अपने बचपन की बात करूं तो जो जिन घरों में टीवी होता था उसको मायूब समझा जाता था लेकिन टीवी के पॉजिटिव पॉइंट भी हैं नेगेटिव भी हैं। तो आज हम मिन हैसल कौम माशे में आप देखें कि मोबाइल ने बिगाड़ पैदा किए हैं या सुधार पैदा किए हैं 95 मोबाइल ने बिगाड़ पैदा किए डाइवोर्स रेशो क्यों बढ़ी है बीवी और शोहर एक दूसरे में ब्रीच ऑफ ट्रस्ट चुक आ चुके हैं लैक ऑफ ट्रस्ट आ चुके हैं बीवी कहीं और है शोहर कहीं और है? अगर शोहर हया वाला होगा तो बीवी भी हया वाली होगी क्योंकि दुनिया मकाफत अमल है अगर बीवी सॉरी टू से मैं हिम्मत साथ नहीं दे रही बीवी निपोलियन बोनापार्ट ने क्या कहा था यू मी गुड मदर्स आई विल गिव यू गुड नेशन आप मुझे अच्छी माय दो मैं आपको अच्छी कौम दूंगा एक औरत वो माँ भी है एक औरत बहन भी है एक औरत बीवी भी है आप अंदाजा लगा लें एक लड़की के कंधों के ऊपर कितने मर्दों की इज्जत होती है बाप भाई बेटा शौहर चार मर्दों की इज्जत है पांचवा जो रिश्ता है वो हराम है पांचवा रिश्ता टाइम पास है पांचवा रिश्ता आप लोगों की इज्जत से खिलवाड़ करने के बाद उल्टा आपको ब्लेम करेगा और कहेगा कि अगर तुम इज्जतदार होती तो क्या मेरे साथ ताल्लुक रखती ये प्यार मोहब्बत और ये मजाजी इश्क जो है ना ये कभी कामयाब नहीं हुआ और कभी मजाजी इश्क के साथ आप अगर किसी लड़के के साथ चले जाओगे एक टाइम आएगा वो आपको ताना देगा और आप लोग कहीं की नहीं रहेंगी तो नतीजे क्या निकलेगा ना आप मां बाप की होंगी ना आपको मुआशे एक्सेप्ट करेगा तारीख गवाह है आप बुक्स उठाकर देख लें ये जो कोठों पर या ये बाजार हसन में जिसम बेचने वालों की जो कहानी जब भी आप उठाएंगी उन्होंने किसी न किसी के पीछे इनिशिएटिव लिया होता है नतीजा निकलता है कि लड़का उसको धुतकार देते हैं और माँ बाप इज्जतदार होते हैं वो उसको वापस एक्सेप्ट नहीं करते तो नतीजा क्या निकलता है वो कोठों की जीनत बन जाती है इज्जतें तार तार कर कर मर्द मैं सारे मर्दों की बात नहीं कर रहा लेकिन आज के माशरे में मर्द एक भेड़िए की तरह है और औरत उसको चलता फिरता गोश्त नजर आते हैं यह बिगाड़ कहां से पैदा हुआ मोबाइल से पैदा हुआ मोबाइल ये उनकी आप आप आ, देख लें दुनिया का अब कौन सा काम है अब तो कंप्यूटर की भी आपको जरूरत है नहीं है आपके मोबाइल में लेकिन एक बात याद रखिएगा ये दुनिया मकाफात अमल है आज आप लोग जो बोगे आप लड़कियां भी और बॉयज भी आप जो बोगे वही आगे काटोगे आज आप अपने माँ बाप के साथ मुआशे के साथ इखलाकी तौर पर या याशरती तौर पर आप लोग जो कर रहे हैं सोशल मीडिया को देख कर यही कल कला को आपको आपके साथ आपकी औलाद ने करना है आप अपने आप को जहनी तौर पर उस चीज के लिए तैयार रखिएगा मेरी बातें अगर कड़वी हैं लेकिन मुझे किसी चीज़ का डर नहीं है मैं हकीकत आपको बयान कर रहा हूं हमारी नौजवान नस्ल में तलाक की रेशो क्यों बढ़ गई है इसी वजह से आप एक लम्हे के लिए सोचें मिसअंडरस्टैंडिंग हुई शोहर को लगा बीवी कहीं और मसरूफ़ है बीवी को लगा शोहर कहीं और मसरूफ है मिसअंडरस्टैंडिंग हुई नौबत तलाक पे आ गई उस मासूम उन मासूम बच्चों का क्या कसूर है जो वो एक पूरी की पूरी नौजवान मासूम पौध वो तबाह हो गई ना बाप की रही ना माँ की रही माँ को कोई और मिल जाएगा माँ कहीं और शादी कर लेगी बाप को कहीं और मिल और मिल जाएगी बाप कहीं और शादी कर लेगा तो ये जो बच्चे हैं ये कहाँ जाएंगे बच्चों की तरबियत कौन करेगा इसी तरीके से माँ बाप की रिस्पेक्ट खत्म हो चुकी है अदब अदाब खत्म हो चुके हैं हया खत्म हो चुके है एक लम्हे के लिए तनहाई में बैठ के आप खुद अपना मुहासबा करें और देखें आपके पैसे का जिया हो रहा है आपकी इबादत खालिस नहीं रही आपका जिक्र खालिश नहीं रहा आपकी नमाजें खालिज नहीं रही आपका मुराकबा खालिस नहीं रहा आपकी तहाजियत खत्म हो गई है जो इंसान रात के एक बजे दो बजे मोबाइल यूज करके सोएगा वो तहज के लिए कैसे उठेगा वो जिक्र कैसे करेगा मैं ये मुसलमानों की बात करूं इसी तरीके से आप हिंदू मत में देख लें आप सिख मत में देख लें आप जैन मत में देख लें जब आप अपने आप को मोबाइल के साथ एडिक्ट कर लेंगे तो आप मुझे बताएं आप अपनी इबादात को कैसे टाइम देंगे मुसलमान मस्जिदों से दूर हो गए हर चीज मुसलमान को कुरान मुसलमान को अपनी मर्जी का दीन उसके मोबाइल पर मिल गया है जहां उसको उसकी मर्जी का फतवा मिलते हैं खा वो कुरान के अगेंस्ट क्यों ना हो हदीस के अगेंस्ट क्यों ना हो हर दूसरा बंदा उठ के वहाँ पर मुफ्र बनकर बैठा हुआ है मुहदस बनकर बैठा हुआ है मुफ्ती बनकर बैठा हुआ है उसने उसी को फॉलो कर लेना है उसने उसकी तहकीक आप दीन से दूर हो गए आप अल्लाह से दूर हो गए आप अब अहिबै से दूर हो गए आप अल रसूल से दूर हो गए आप रसूल की तालीम से दूर हो गए आप अपने आबा अजदाद से दूर हो गए आप अपने सुलह बुजुर्ग अकाबरीन आप उनसे दूर हो गए आप कुरान से दूर हो गए आप अहदीस से दूर हो गए आप अपने किताबों से दूर हो गए अपने असलाफ से दूर हो गए तो क्या आप लोग फायदे में हैं या खसारे में नुकसान में है ये आप लोग मुहासबा करें और ये मेरी बातें आपको नॉर्मल लग रही हैं तन्हाई में बैठ के आप सोचिएगा एक कहीं ना कहीं एक टाइम ऐसा आएगा कि आपको इस सोशल मीडिया पर आपको इस मोबाइल पर पछतावा जरूर होगा तो ये सदा जवानी नहीं रहनी और आप गर्ल्स का भी सदा ये होश नहीं रहना सदा ये बहारे नहीं रहनी ये आपकी वैल्यू ये नौजवान ये शहर की मक्खियों की तरह आपके पीछे उस वक़्त तक हैं जब तक आपके चेहरे पे झुरियाँ नहीं पड़ती और इंतहाई माजत के साथ ये गर्ल्स आपके साथ उस वक़्त तक हैं कहते हैं हर कामयाबी के पीछे एक औरत का हाथ है अगर वो औरत सिर्फ़ और सिर्फ माँ है तो मैं मानने को तैयार हूँ अदरवाइज़ औरत चुनती ही कामयाब मर्द को है औरत चुनती ही कामयाब मर्द को है आपके पास है तब औरत ने आपको चुनना है आपके पास पैसे हैं औरत ने आपको चुनना है अदरवाइज आप जितने लॉयल हो जाए जितने मुखलिस हो जाए ये जो जानू मानू और ये जो इश्क मुआश्क है ना हराम है गुना है और ये कभी कामयाब नहीं हुआ कभी कामयाब नहीं हुआ अल्लाह ने हमें अगर ये हराम के रिश्ते कामयाब होने होते तो अल्लाह ने हलाल में मोहब्बत हलाल में शफकत ना रखी होती हलाल के अंदर कामयाबी ना रखी होती फिर हराम ही चलता अल्लाह कुरान के अंदर हलाल को दस्तूर न बनाता अल्लाह अपने नबी और अम्बिया और उनके आहले बैत और आले रसूल के लिए हलाल रास्ते को ना चुनता तो इंतहाई माजत के साथ आप लोग मुहासबा करें मुहासबा करने के बाद मुहासबा करने के बाद मुझे कल आप अगले लेक्चर में आप मुझे बताइएगा कि सर आप सही थे या गलत थे और जो मेरे सुनने वाले सामीन हैं मेरी बहनें हैं मेरे भाई हैं वो किसी भी मज़हब के हैं एक लम्हे के लिए तमाम मजहब को बाल ताक रख कर इंसानियत के तकाज़े से रिश्ते आपके भी वही हैं मियाँ बीवी आपके भी वही हैं बहन भाइयों के रिश्ते और तकद्दस गैरत सांझी होती है खा वो किसी भी मज़हब की हो खो कोई भी बहन बेटी हो अपना मुहासपा ज़रूर कीजिएगा और सोचिएगा कहीं आप एडिक्टेड तो नहीं हो चुके मोबाइल की वजह से कहीं आपके रिश्ते ख़राब तो नहीं हो रहे कहीं आपका सुकून तो ख़राब नहीं हो रहा अगर मेरी बातें गलत हैं तो आप मुझे मेरे कमेंट सेक्शन में आप मुझे बता सकते हैं मेरी रहनुमाई कर सकते हैं मैं ये नहीं कह रहा कि मैं जो कह रहा हूँ वो हर आखिर है और मैं ये भी नहीं कह रहा कि इनके नुकसान ही हैं फ़वाद नहीं है। फायद ही है अगर उनको यूज करें तो नाइनटी फाइव परसेंट नुकसान परसेंट जो है आ, जो हमारी रेशियो है नौजवान नस्ल की वो उसको पॉजिटिव यूज कर रही होगी